जोनी लाड़ करवाने थे जब तू मेरे गोड्या में हैं। और थोड़ी गाड़ी की आवाज आंदा है मम्मी बंद कोई रिश्ता नहीं मम्मी तो। ओए ओ भाई साहब यो क्या है आजा। वाह बैठ के उड़ा है कितना गंदा होता जा है यो। इतने देख ले गोड्या में लौट रहा था थोड़ी गाड़ी की आवाज आई फिर देख लिया फोन उठा रही है बस खत्म। अरे फोन से इरिटेशन हो गई मुझे। मेरी वीडियो मत बनाया करो मम्मी।